यह इंजन कंप्लीट हो गया है। ये कितना साउंड अच्छा निकला है, देख सकते हैं। साउंड अब मस्त निकला है। इस गाड़ी का सिलेंडर लग चुका है, अब हेड लगाने की प्रक्रिया है। इसका आप सब जब भी लगाइएगा तो हीरो का फिल्टर लगाइएगा ओरिजिनल, क्योंकि आपका माइलेज अच्छा देगा और इंजन में हवा भी सही से जाएगा। सब कुछ ना होता खाली यहाँ पर हर प्रकार की आपको पार्ट्स मिलेगी और मैकेनिक भी अच्छा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसीलिए यह वीडियो आपके लिए आगे लाते रहें।